इंजन नॉइस रनिंग कार का आप देख सकते हैं। खिड़कियाँ भी हम बंद कर लेते हैं ताकि आपको कैबिन नॉइज़ भी समझ आएगा, कैबिन में कितना कार का नॉइज़ आता है उसे भी आप महसूस कर पाएंगे। यहीं पे सामने शिरडी का साईं बाबा का टेम्पल है। काफ़ी कम नॉइज़ जो है आपको कैबिन में सुनाई देता है।